नमस्कार दोस्तों, ये हम आए हैं आज श्री बालाजी टायर डीडवाना। ये है रूपनगढ़ के अंदर और इसकी लोकेशन है भैरव बाबा गौशाला, रामनगर, रूपनगढ़। तो यहाँ से हमें बहुत ही रीजनेबल रेट के अंदर चारों टायर हम हमारी एक्सवी के अंदर डलवा रहे हैं। तो इनका एक टायर डालने का तरीका बहुत ही यूनिक है, तो आपको मैं दिखाता हूँ किस तरीके से टायर डाल रहे हैं यहाँ। बिना किसी मशीन के, बिना किसी टूल के। देखिए इन्होंने पेट्रोल, ये कुछ लिक्विड डाल रहे हैं इसके अंदर। थोड़ा दूर हो जाते हैं। देखिए इस तरीके से एकदम टायर लॉक हो गया। ये बहुत ही अलग तरीके से ये टायर यहाँ फिटिंग का काम करते हैं। पहले पुराने टायर को खोलने के लिए ये यहाँ पर ये हाथ से बनी हुई मशीन है, जिससे ये टायर को प्रेशर लगा के खोलते हैं। दोनों मिलके ये लगा रहा है। ये देखिए इसकी जगह छुड़ा रहे हैं यहाँ से। बिना मशीनों के और बिना किसी एक्स्ट्रा टूल के देखिए किस तरीके से परफेक्टली टायर यहाँ फिटिंग हो रहा है। इस तरीके से देखिए वो काम सही है।